हेलो फ्रेंड्स। तो आज की जो वीडियो हम ये लेकर के आए हैं ये है आपकी 1262 जो जेए जूनियर असिस्टेंट की जो पोस्ट आई हुई थी, जिसमें आपकी मुख्य परीक्षा हो चुकी थी। अब उसमें जो है आपकी टाइपिंग की परीक्षा होनी है। तो टाइपिंग के लिए ये विशेष न्यूज़ आई है और ये 22 नवंबर को जारी की गई है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा। चलिए, आयोग की आवश्यक सूचना संख्या ये दे रखी है आपको। दिनांक 12/11/2024 द्वारा विज्ञापन संख्या 8/2022 सम्मिलित कनिष्ठ सहायक मुख्य परीक्षा, इसकी मुख्य परीक्षा जो है कराई गई थी। अंतर्गत लिखित परीक्षा के स्कोर के आधार पर टंकण परीक्षा यानी कि टाइपिंग टेस्ट आपका होना है। समस्त अभ्यर्थियों की टाइपिंग जो है परीक्षा 19 दिसंबर 2024 से आयोजित की जाएगी, यानी कि 19 दिसंबर से आपकी टाइपिंग की परीक्षा स्टार्ट हो जाएगी। इसमें आपका प्रस्तुत विज्ञापन के अनुसार अंग्रेजी एवं हिंदी की टंकण परीक्षा का आयोजन किया जाएगा, यानी हिंदी और अंग्रेजी दोनों की आपकी टाइपिंग की परीक्षा जो है होगी। अब उसके संबंध में जो नोटिस है ये है कि विद्यार्थियों को, समस्त अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि प्रश्नगत विज्ञापन के अंतर्गत हिंदी टंकण परीक्षा मंगल फॉन्ट तथा कृतुदेव 010 फॉन्ट पर कराई जाएगी। हिंदी टंकण परीक्षा हेतु इसके अतिरिक्त कोई और फॉन्ट स्वीकार नहीं होगा। तो इसके अलावा कोई भी एक फॉन्ट आप लेंगे तो वो स्वीकार नहीं होगा, केवल 2 मंगल फॉन्ट या कृतुदेव 010 यही आपके स्वीकार किए जाएंगे। तो आप जो अपनी टाइपिंग की तैयारी कर रहे हैं इन्हीं 2 फॉन्ट पर तैयारी करते रहें और ये आपकी 19 दिसंबर से टाइपिंग परीक्षा आपकी स्टार्ट हो जाएगी। तो जारी है, आपकी टाइपिंग अच्छी चल रही होगी और 19 दिसंबर तक इसको और बेहतर कर लें। धन्यवाद।